हेलो एवरीवन। सो CSIR CDRI में JSA जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट का रिजल्ट आ गया है, जिसका रिटन एग्ज़ाम हुआ था। अब उसका जो प्रोफिशिएंसी टेस्ट है, मतलब जो टाइपिंग टेस्ट है, वो आपका शेड्यूल किया गया है 19 और 20 जून को। यह रोल नंबर है, जिसने भी क्वालिफाई किया है वो चेक कर सकता है। मैं इसका PDF जो है अपने टेलीग्राम पर दे दूँगी। और इसके जो एडमिट कार्ड हैं वो आपके 11 जून से 18 जून तक डाउनलोड हो सकते हैं। जब एडमिट कार्ड आएगा मैं आपको बता दूँगी। बाकी ऑल द बेस्ट, बाय बाय।